हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों फिर सब सभी का स्वागत है रेकमेंड का एक नया वीडियो पे। सो फाइनली दोस्तों बहुत दिनों बाद में आज एक नया वीडियो लेकर आया हूँ और आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले एक अपकमिंग स्मार्ट वॉच के बारे में जो प्राइस के हिसाब से काफ़ी अच्छा खासा स्पेसिफिकेशन आपको प्रोवाइड करता है। अगर आपको चाहिए कि बजट रेंज के अंदर एक नया स्मार्ट वॉच यूज़ करना है, वो भी बहुत सारी यूनिक फीचर्स के साथ, तो ज़रूर दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखो। और अगर आप लोगों को ये स्मार्ट वॉच बाई करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मैं आप लोगों को बेस्ट बाय लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। अगर आप लोगों को बाय करना है तो उस लिंक से बाय कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं नॉइस कलर फिट अल्ट्रा बज स्मार्ट वॉच के बारे में। ये जो नया स्मार्ट वॉच है बहुत जल्द लॉन्च होने को देखने को मिलेगा। प्राइस के बारे में यानी उसके जितने भी स्पेसिफिकेशंस है सारे चीज के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले दोस्तों अगर मैं बात करता हूं इस बज स्मार्ट वॉच के डिस्प्ले वगैरह को लेके, तो यहां पे दोस्तों आप लोगों को 1.75 इंच का अल्ट्रा व्यू डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा, जहां पे आपको एक कर्व डिस्प्ले मिल रहा है। थोड़ा सा कर्व है, इतना ज्यादा भी कर्व नहीं है, बट हाँ देखने में काफी क्लासी लगता है। इवन दोस्तों मैं अगर इसका बिल्ड क्वालिटी वगैरह का बात करूं तो यहाँ पे जो स्ट्रैप प्रोवाइड किया गया है वो भी काफी अच्छे क्वालिटी का है। स्ट्रैप के ऊपर आप लोगों को नॉइस का ब्रांडिंग वगैरह देखने को मिल जाएगा। एंड स्क्रीन के मामले में अगर बात करूं तो 1.75 इंच का जो स्क्रीन है वो मोर देन सफिशिएंट है। उसके साथ साथ आपको अच्छा खासा पिक ब्राइटनेस करीब 450-500 के आसपास पिक ब्राइटनेस भी देखने को मिल जाता है। तो अगर आप धूप वगैरह पे जाते हो तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा इसको देखने में। ऑब्वियसली यहाँ पे आप लोगों को ब्राइटनेस कंट्रोलर देखने को मिल जाएगा, तो आप अपने हिसाब से ब्राइटनेस को ऊपर नीचे करके भी अपना जो डिस्प्ले है उसको देख सकते हो। दूसरे नंबर पे दोस्तों अगर मैं बात करते हैं इसके फीचर वगैरह का, तो यहां पे तो सब लोगों को 100 स्पोर्ट्स मोड प्रोवाइड किया जा रहा है। नॉर्मली उतना ज्यादा तो जरूरत नहीं होता है, बट फिर भी चलो कंपनी प्रोवाइड कर रहा है तो बहुत ही बढ़िया बात है। नेक्स्ट में अगर बात करूं इसके जो भी वॉच फेसेस वगैरह है उसका, तो यहां पे आप लोगों को कंपनी बोल रहे हैं मल्टीपल वॉच फेसेस। तो आप पकड़ सकते हो कि 100-150 वॉच फेसेस तो दे ही देगा, जिसके अंदर आप लोगों को क्लाउड बेस्ड वॉच फेसेस देखने को मिलेगा। उसके साथ साथ आप लोगों को जो कस्टमाइजेबल वॉच फेसेस है वो देखने को मिल जाएगा। इवन जितने भी वॉच फेसेस आपको एकदम फर्स्ट टाइम पे मिलेगा, वो धीरे धीरे जब ऐप उसका अपडेट होते रहेगा वहां पे आपको नया नया जो वॉच फेसेस है वो मिलते रहेगा। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं इसके फीचर्स के हिसाब से, तो यहां पे आपको प्रोडक्टिविटी स्विट करके एक नया जो है टेक्नोलॉजी बोल सकते हो या स्पेसिफिकेशन या फीचर्स जो भी आप बोलो वो ऐड किया गया है। अब ये प्रोडक्टिविटी सूट के अंदर आप लोगों को क्या क्या मिलने वाला है, यहां पे आप लोगों को डीएनडी फीचर्स मिल जाएगा। आप जो ऑनलाइन स्टॉक्स वगैरह है उसका जो ऊपर नीचे क्या हो रहा है, मार्केट कैसे चल रहा है, वो सारी चीज देख सकते हो। इवन दोस्तों उसके साथ साथ आप लोगों को यहाँ पे वर्ल्ड क्लॉक मिल जाएगा। पूरे दुनिया में जो भी क्लॉक होता है वो धीरे आप अपने हिसाब से सेट करके रख सकते हो। एंड उसके साथ साथ आप क्विक रिप्लाई भी कर सकते हो। मान लो आपके पास कोई भी नोटिफिकेशन आया है तो आप उस नोटिफिकेशन का क्विक रिप्लाई कर सकते हो इस प्रोडक्टिविटी सूट के अंदर। नेक्स्ट में अगर बात करता हूं हेल्थ सूट का, तो यहां पे आप लोगों को 24/7 हार्ट रेट मॉनिटरिंग, स्लीप मॉनिटरिंग, स्ट्रेस मॉनिटरिंग, SpO2 मॉनिटरिंग सारी चीज मिल रहा है। उसके साथ साथ जो है मेंस्ट्रुएशन साइकिल मॉनिटरिंग, ये सारी चीज देखने को मिल जाता है। काफी अच्छा है। बट एक चीज आप लोगों को मैं बोलना चाहूंगा, अगर प्लीज हो सके तो आपका जो भी डेटा यहां पे आता है ना वो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है, तो आप अगर चाहो तो एक मेडिकल डिवाइसेस जो ओरिजिनल मेडिकल डिवाइसेस होते हैं उसके साथ थोड़ा कंपेयर करके देख लेना। कभी कभी होता है कि जो भी रीडिंग स्मार्ट वॉच लेता है उसमें थोड़ा बहुत जो है गलती रह जाता है। तो आप अगर आपको श्योरिटी चाहिए तो जरूर एक मेडिकल डिवाइस का आप यूज कर सकते हो। नेक्स्ट अगर मैं यहां पे बात करूं स्मार्ट रिमाइंडर्स वगैरह का, तो यहां पे आप लोगों को ड्रिंक वाटर का रिमाइंडर मिल जाएगा, आपको वॉश हैंड का रिमाइंडर मिल जाएगा, आपको सैनिटरी रिमाइंडर मिल जाएगा। तो ऐसे छोटा मोटा जो है रिमाइंडर वगैरह आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। एंड टाइम बाय टाइम आपको वो सारे रिमाइंडर्स जो है वो भी देखने को मिल जाएगा। अब एक खास बात है कि ये जो स्मार्ट वॉच है नॉइस कलर फिट अल्ट्रा बज, ये एक कॉलिंग स्मार्ट वॉच है। तो इसके अंदर आप लोगों को दोस्तों जो इनबिल्ट माइक है वो मिल जाता है, इनबिल्ट स्पीकर मिल जाता है। खैर इसका क्वालिटी कैसा है वो तो ये जब प्रोडक्ट लॉन्च होगा उसके बाद इसका हम लोग जब हैंड्स ऑन देखेंगे तब पता चलेगा। बट मैं एक चीज बोल सकता हूँ कि जो भी है काम चलाने के लिए काफी सही है। प्राइस के हिसाब से अगर आप देखते हो तो आपको काफी अच्छा खासा जो है प्रोडक्टिविटी बोल सकते हो या इसका अच्छा खासा जो परफॉर्मेंस है
वो आप लोगों को मिल जाएगा। और एक चीज़ है कि स्मार्ट वॉच के अंदर आप क्विक जो है इसका क्या बोले थे उसको, स्पीड डायल आप सेट कर सकते हो। इसका जो नंबर पैड है वो मिल जाता है। आप कॉन्टैक्ट्स वगैरह जो है वो भी सेव करके रख सकते हो, तो काफ़ी हैसल फ्री हो जाता है आपके लिए। आपका जो कॉलिंग फीचर्स है उसको यूज़ करना, बार बार आपको फ़ोन निकालने का ज़रूरत नहीं, आप स्मार्ट वॉच से ही पूरा काम कर सकते हो। अब बात करते हैं इसका जो भी है, आप बोल सकते हो कि स्मार्ट वॉच को पहन के हम बाहर जाएंगे तो धूल मिट्टी वगैरह जो होता है, धूप वगैरह जो होता है, बारिश होता है, इससे क्या प्रॉब्लम है। देखो इसका जो वाटर रेजिस्टेंट टेक्नोलॉजी उसके बारे में अभी तक क्लियरली कुछ नहीं आया है, तो मेरे को जितना दूर तक लग रहा है शायद 5 ATM दे देगा इसके अंदर। अगर 5 ATM दे दिया तो कोई भी दिक्कत नहीं है, आप आराम से इसको पानी वगैरह पे यूज कर सकते हो, आप स्विमिंग वगैरह भी कर सकते हो, पर ज्यादा देर के लिए नहीं, थोड़ा सा याद रखना। और अगर इससे कम भी हुआ तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लाइक IP68 वगैरह हो गया या IPX4 वगैरह हो गया, उससे भी अगर कुछ होता है तो उससे कुछ दिक्कत आपको नहीं होगा यूज करने में। पर ज्यादा देर तक आप पानी के नीचे नहीं रह सकते, उसको ज्यादा पानी में यूज नहीं कर सकते। बट छोटा मोटा बारिश वगैरह जो है या आपका जो स्वेट है या जो भी धूल मिट्टी वगैरह होता है उससे उतना ज्यादा कुछ फर्क नहीं होगा, उससे ज्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। और उसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे अब अगर मैं बात करता हूँ इस डिवाइस के लॉन्च डेट, इसके प्राइस वगैरह कब ये लॉन्च हो रहा है, तो जितने भी स्पेसिफिकेशन है मेरे को लगता है कि इसके जो इंट्रोडक्टरी प्राइस है उस हिसाब से सही है। जो इसका लॉन्च प्राइस है वो है 3499, 3500 रुपया के हिसाब से मेरे हिसाब से सही स्मार्ट वॉच आपको मिल रहा है, बिकॉज कॉलिंग फीचर्स वगैरह प्रोवाइड किया जा रहा है। बट इसका जो ओरिजिनल प्राइस है वो है 6599, तो उस प्राइस के हिसाब से अगर आप देखते हो ना तो काफी हाई बन जाता है। बट मेरे को नहीं लगता है कि वो उतना प्राइस पे उसको पुश करेगा। अगर इसका सेल वगैरह अच्छा रहा 3499 पे तो उसके थोड़ा बहुत आसपास ही रहेगा इसका प्राइस। बट मैं बोलूंगा अगर आपको बाय करना है तो एकदम जब लॉन्च हो रहा है तभी बाय कर लो। लॉन्च होगा 28 अप्रैल दोपहर 12 बजे को, अमेजन पे लॉन्च है। लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगा, जाके जरूर दोस्तों चेक करना। अगर बाय करना है तो उसी लिंक से बाय कर लेना, थोड़ा बहुत चैनल को हेल्प मिल जाएगा। मेन बात है, मैं बार बार बोल रहा हूं, अगर बाई करना है तो 3499 पे बाई कर लेना। उससे ज्यादा प्राइस पे मैक्सिमम 4000 तक जा सकते हो, 3999 तक, उससे ज्यादा हो गया तो बाई नहीं करोगे तो ही सही होगा। तो ये मेन बात है। तो मेरे को हिसाब से अगर बोलोगे तो मेरे को बहुत सही लगा ये स्मार्ट वॉच। अब आपके हिसाब से आप देख लो क्या क्या चीज आपको चाहिए, जो भी चीज आपके फिट करता है, आपको जो भी स्पेसिफिकेशंस चाहिए वो सारे स्पेसिफिकेशंस आपको इस स्मार्ट वॉच के अंदर मिल रहा है कि नहीं, वो भी प्राइस के हिसाब से। तो अगर सारी चीज आपको फिट हो रहा है तो मैं बोलूंगा आप आराम से ले सकते हो। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को पसंद है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अच्छे से रहना, ठीक से रहना।